हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा इस ड्रॉप के बारे में। इसका कंपोजिशन में है लिवोसेल्ब्यूटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड और गुआफेसिन। तो इसका आज हम यूज़ देखेंगे, साइड इफ़ेक्ट देखेंगे और कितना अमाउंट में किस बेबी में यूज कर सकते हैं। तो सल्ब्यूटामोल बीटा एगोनिस्ट है, जान रहे हैं हम, और इसका मैकेनिज्म भी फार्मा में दिया हुआ है कि बीटा एगोनिस्ट सब सिंपैथेटिक एगोनिस्ट का काम करेगा, जैसे कि ब्रोंको डायलेशन, हार्ट रेट इंक्रीज कराएगा। बट यहाँ मेनली सल्ब्यूटामोल ब्रोंकियल स्मूथ मसल पे काम करता है और ब्रोंको डायलेशन कराता है। तो इसीलिए इसका यूज सिंपल सा है, ब्रोंको डायलेशन कराएगा जहाँ पे ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन होगा, जैसे कफ के वजह से ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो रहा है या फिर म्यूकस प्लग हो गया, उस वजह से ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो गया, या फिर पीडियाट्रिक एज्मा है तो ये सल्ब्यूटामोल का ड्रॉप यूज करते हैं, क्योंकि उसमें भी ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन होता है। एज्मा आप पे तो उससे पढ़ सकते हैं। यहाँ मेनली हम फार्माकोलॉजिकल एस्पेक्ट और क्लिनिकल एस्पेक्ट देखेंगे। साइड इफ़ेक्ट इसका है, बीटा एगोनिस्ट है तो जाहिर सी बात है हाइपरग्लाइसेमिया कराएगा। बट यहाँ पे उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट साइड इफ़ेक्ट है ट्रेमर करा सकता है, इसीलिए इसका डोज जो है अप्रोप्रिएट यूज करेंगे चाइल्ड में स्पेशली। तो इसका साथ एम्ब्रोक्सल मिला हुआ था ड्रॉप में। सल्ब्यूटामोल आइसोलेटेड भी आता है ड्रॉप, एम्ब्रोक्सल आइसोलेटेड ड्रॉप आता है, लेकिन जनरली एम्ब्रोक्सल विथ गुआफेसिन यूज करते हैं। क्यों यूज करते हैं और साथ में सल्ब्यूटामोल भी क्यों मिला होता है ड्रॉप में, ये हम जानेंगे। एम्ब्रोक्सल सेक्रीशन इन्हेंसर है, जैसे ड्राई कफ है या बच्चा को सेक्रीशन नहीं हो पा रहा है अच्छे से कफ का, तो कफ का निकालना बहुत ज़रूरी है, इसलिए एम्ब्रोक्सल का यूज ड्रॉप में रहता है। और गुआफेसिन एडेड रहता है क्योंकि ये म्यूकोलिटिक है, म्यूकस को ब्रेक करता है। तो ये ड्रॉप जो है इसमें लिवोसेल्ब्यूटामोल या प्लेन सल्ब्यूटामोल भी आता है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि इसका पावर 0.25 mg है, क्योंकि 0.25 mg में ही आता है, 0.5 mg में ही आता है। तो 0.25 mg में है। अभी विथ इसका जो है गुआफेसिन 12.5 mg है, तो इसको फिक्स डोज कॉम्बिनेशन बोलते हैं, वो उतना में ही आएगा। आपको बस ये मेन रखना है, लिवोसेल्ब्यूटामोल 0.25 mg है ड्रॉप। तो इसको हम 1 साल से कम के बच्चा में यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे? 5 ड्रॉप्स 3 टाइम्स यूज करेंगे, 5 ड्रॉप्स 3 टाइम्स। इसमें सल्ब्यूटामोल ब्रोंको डायलेट कराएगा, एम्ब्रोक्सल सेक्रेशन से गुआफेसिन म्यूकोलिटिक कराएगा। तो ये कफ जो कि बच्चा को होता है कोई इन्फेक्शन से, जैसे स्ट्रेप या फिर कोई ग्राम नेगेटिव क्लेब्सिला कोई भी हो, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी, तो ये बहुत अच्छा काम करता है। तो ये बहुत ही कॉमन मेडिसिन है और पीडियाट्रिक्स में बहुत ज़्यादा यूज होता है। ये इसका ब्रांड नेम है पल्मोरिल LS, एल फॉर लिवोसेल्ब्यूटामोल होता है, LS पल्मोरिल ऐसे ब्रांड नेम है। बहुत सारे ब्रांड में आता है। ये आपका देख रहे हैं, ये नेल्सन ब्रांड का है। प्राइस आप देख रहे हैं 49, कुछ ज़्यादा महंगा नहीं है, इतना के एवरेज में आता है, अच्छे ब्रांड का आ जाता है। तो ये आप इजीली यूज कर सकते हैं, घर में यूज कर सकते हैं, ऑफ कोर्स आफ्टर डॉक्टर एडवाइस, क्योंकि कफ और ब्रोंकियल डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग बहुत सारे डिजीज़ में होता है, जैसे एपिग्लोटाइटिस हो गया तो उसमें फीवर भी आता है, कफ कम रहेगा, उसमें ग्रंटिंग ज़्यादा होता है, तो उस सब केस में ये नहीं यूज करते हैं। उस सब के वो बहुत डेंजरस केस होता है एपिग्लोटाइटिस, विच कैन लीड टू सडन डेथ। तो मैं ये कहना चाह रहा था कि बिना डॉक्टर के एडवाइस से ये ना लें, ठीक है, डॉक्टर के एडवाइस से लें। और इसका यूज मैंने बता दिया, 5 ड्रॉप 3 टाइम्स डे, बहुत इफेक्टिव ड्रग है खांसी के लिए और बहुत ही इमीडिएट ये बेनिफिट देता है बच्चों को। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू वेरी मच।